वेलकम दोस्तों, हमारे चैनल में आपका स्वागत है। ये रेडमी का सेट है, ठीक है। ऑन नहीं हो रहा है, डेड है फोन। कस्टमर किसी को दिखाया था, ठीक है। चलिए इसको खोल लेते हैं। चलिए चेक कर लेते हैं शॉर्ट है कि नहीं। देख सकते हैं शॉर्ट नहीं है, ठीक है। शॉर्ट नहीं है। ठीक है, चलिए चेक कर लेते हैं। बाकी हमको बोला था कि कहीं हीट हो रहा है फोन। चलिए चार्ज में डाल के देखते हैं कौन सा ऐसे हीट हो रहा है। हम पहले से इसको चेक किए हैं, पता है हमको ये वाला ऐसे हीट हो रहा है, ठीक है। ये वाला ऐसे हीट हो रहा है, देख सकते हैं। चार्ज भी नहीं हो रहा है, ठीक है। चलिए इसको 2 मिनट में सॉल्व करके दिखाते हैं। 4-5 दिनों में ये ऐसे हम रिमूव किए थे, ठीक है। मगर इस ऐसे से प्रॉब्लम नहीं है, ये ऐसे हीट हो रहा है। मगर हर वक्त ऐसे हीट होने से ऐसे ही खराब रहेगा ये कोई ज़रूरी नहीं है। उसका आसपास का जो पीएफ है वो भी खराब हो सकता है, इसलिए अच्छी तरह से चेक कर लीजिए। हम चेक करके रखे हैं, फिर भी आपको दिखा देते हैं कौन सा पीएफ खराब है। पहले मीटर से चेक कर लीजिए, ये ठीक है। देख सकते हैं ये शॉर्ट है, ठीक है। इस सेक्शन का कोई और पीएफ है तो देख लेते हैं। ये भी शॉर्ट दिख रहा है और ये भी शॉर्ट दिख रहा है, ठीक है। मतलब ये तीनों शॉर्ट है, इन तीनों में से कोई एक तो पीएफ शॉर्ट है। इसलिए अच्छी तरीके से देख लीजिए कि कौन सा पीएफ में पानी लगा है। अभी तीनों पीएफ में से कोई शॉर्ट है, ऐसे दिख रहा है। ये वाला इसमें पानी लगा है थोड़ा। चलिए इसको रिमूव करके देखते हैं। चलिए इसको रिमूव कर दिए, आसानी से निकल गया। इसका मतलब ये शॉर्ट हो सकता है। चलिए अब चेक करके देखते हैं। हेलो, चलिए इसको रख लेते हैं अभी। हेलो, हाँ क्या बोल रहे हो? हेलो, क्या बोल रहे हो? चलो इसको बैटरी निकाल लेते हैं पहले, उसके बाद डाल के देखते हैं।
इसका शॉर्ट चला गया है, ठीक है। ये कॉयल है इसलिए ये शॉर्ट नहीं है, ये कॉयल में शो ही करेगा, क्रॉस है इसलिए, मगर इसका शॉर्ट चला गया है, देख सकते हैं इसका शॉर्ट चला गया है। चलिए देखते हैं ऑन हो रहा है कि नहीं। देख सकते हैं ऑन हो गया, ठीक है। ठीक है दोस्तों, मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगा तो ये चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। ठीक है।